be around you. Sometimes it's hard for me to be there too. अस्सलाम वालेकुम व्यूअर, क्या हाल है? सब खैर खैरियत है। आज बात करेंगे सुजुकी 150 और इसकी बैटरी का। करंट जो है वो बढ़ना बंद हो गया क्योंकि उसका चार्जर होता है उसको बैटरी को चार्ज करने के लिए। बैटरी क्यों चार्ज नहीं हो रही, उसके जो जैक होते हैं मैं आपको दिखाता हूँ, उसमें लूजिंग आ जाती है, मेल्ट हो जाता है। तो अब खोल के देखते हैं वो करंट क्यों उसने छोड़ा है। तो उसका हल मैंने निकाला हुआ है। ये कंडक्टर है, उसके जैक जो होते हैं उसके जैक जो हैं वो लूज हो जाते हैं, जो जैनवल लगे होते हैं। इसके जैनवल लगे हुए हैं लेकिन वो हीट की वजह से गर्म हो जाते हैं, तो उसको चेंज करते हैं। ये कंडक्टर मैंने परचेज किया है और इसको एडजस्ट करेंगे और खोल के मैं आपको दिखाता हूँ कैसे चेंज करना है। तो अब करते हैं स्टार्ट। आए देखते हैं, मैं इसको सेट करके आपको दिखाता हूँ कनेक्टर को। तो चार्जर जो है वो खोलते हैं। जी नाजरीन, ये देखें, ये चार्जर है और इसके ये जैक हैं और इसकी मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। ये इसको 10 नंबर का पाना लगेगा। ये खराब नहीं होता, जब भी इसका खराब हो तो इसका जैक ही खराब होता है। ये जेन्युइन होता है जापान का और बहुत प्यारा बनाया उन्होंने सुजुकी वालों ने। इसका खराब होने का बहुत कम चांस होते हैं। इसका जब भी खराब होता है तो ये ये नाजरीन, ये देखें, ये बाहर आ चुका है और ये इसके जैक हैं। ये देखें नाजरीन, ये चार्जर है इसका और ये एक जैक ठीक है और ये जाम हो चुका है। ये देखें, ये गर्म होके हीट अप होके अंदर मेल्ट हो चुका है। तो इसकी जगह पे कनेक्टर लगाएंगे। इसको निकालते हैं बाहर। जी नाजरीन, ये पैप जो है ये भी उतारेंगे। ये पैप जो है इसको हटा देंगे और ये टापा भी उतारना पड़ेगा। जी नाजरीन, ये देखें, ये इसका चार्जर है, जेन्युइन है। ये इसका देखें सीरियल नंबर है, GS लिखा हुआ है, जापान का है ये। इसको चार्जर कहते हैं और ये दो इसके जैक हैं। एक जैक ये इसका ठीक निकला है, ये देखें, ये अपना काम सही कर रहा है। ये हीट अप होके ये अंदर मेल्ट हो चुका है और इसकी जगह पे लगाएंगे कंडक्टर। तो अब करते हैं स्टार्ट। ये गर्म होके जाम हो चुका है।
ये देखें, ये अपनी जगह छोड़ नहीं रहा, बिल्कुल हीट अप हो इतना ज़्यादा हो गया है कि ये खुलने का नाम ही नहीं ले रहा। इसलिए इसको तोड़ के निकालेंगे। जी नाज़रीन, ऐसे चेंज करने का ये तरीका देख लें। ये 3 है तारें और इधर से भी 3 है। इसकी जैक की आपने पोजीशन देख लेनी है और एक एक काट के और कनेक्टर में लगाई जानी है। ये एक इधर से काट लेते हैं और एक तार इधर से काट लेते हैं जो बिल्कुल सामने सामने जैक में आती है। एक इधर से काट ली है और एक इधर से काट ली है। ये देखें, ये जैक जेन्युइन है, ये दोबारा नहीं मिलेगा। ये दोबारा जैक लगाएंगे तो फिर यही इसकी पोजीशन होगी। तो इसका मैंने हल निकाला, ये कनेक्टर, और ये ज़बरदस्त चीज़ है। ये आपने एक एक तार काटनी है और एक एक ही तार सीधी सीधी लगा देनी है। ये देखें जी, ये एक लगी और इसके साथ आपने सीधी सीधी दूसरी भी लगा देनी है। अब ये दूसरी काटेंगे और इसके जो सामने वाली है वो इधर से काटेंगे। आपको कहीं रास्ते में कोई परेशानी बन गई है तो आप खुद ये काम कर सकते हैं। ये वीडियो बनाने का मकसद यही होता है कि आपकी रास्ते में परेशानी आ जाए तो ये चेक कर लें। अगर आपका चार्जर
का जैक जो है वो ख़राब हो गया या करंट नहीं दे रहा, तो आप इसको खुद गारे काम कर सकते हैं इसका। अब ये दूसरा कनेक्शन हो रहा है, पहले वाला मुकम्मल हो गया है और ये और इसके सामने ही इधर वाली जो है ये लगा देनी है। ये जी दूसरा कनेक्शन होने जा रहा है। यह आपने सेम जो तार काटनी है सीधी सीधी जैक से, और सीधा सीधा ये एक उस साइड पे एक इधर से लगा देनी है। तीनों इकट्ठी नहीं काटनी, फिर आपको अंदाज़ा नहीं रह जाएगा बे लेफ़्ट कौन सी है राइट कौन सी है। तो उससे बेहतर है एक एक काटें और एक एक ही सीधा सीधा लगाते जाएं। ये देखें ये इसकी क्या पोजीशन हो चुकी है, और ये चार्जर जो था ये बैटरी चार्ज नहीं कर रहा था, लिहाजा ये काट के बाहर फेंक दिया है। और ये कनेक्टर जो है ये इसको लगा दिया है। अब आखिरी कनेक्शन रह गया तीसरा। बहुत आसान है, कोई इसमें मुश्किल वाली बात नहीं है। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि तीनों तारें इकट्ठी नहीं काटनी। अगर किसी के पास सुजुकी GS 150 है और GR है तो एक ही कनेक्शन उसका है, GR का भी और GS का भी और GSE का भी। ये कनेक्टर एक ही नंबर है उसका, क्योंकि GS भी 150 cc है और GSE भी 150 cc है और GR भी वो भी 150 cc है।
तो कनेक्टर इनका एक ही है, एक ही नंबर है। और किसके पास SE है वो भी ऐसे ही करेगा। अगर उसका जैक ख़राब हो जाए, गर्म हो के पिघल जाए, मेल्ट हो जाए, तो वो ऐसे ही कनेक्ट करेगा। जी नाज़रीन, ये तीनों कनेक्शन हो चुके हैं सीधे सीधे। अब इसको अच्छे तरीके से आपने टाइट कर लेना है। सभी को चेक करना है जैक को, क्योंकि अगर ल्यूज़ रह गया तो फिर ये गर्म होके पिघल जाएगा। ये कनेक्टर में पिघलने का कम चांस होता है, इसमें ये जैक होते हैं तो लिहाजा इसका ज़्यादा चांस होता है पिघलने का। तो ये देखें, ये ऐसे लगा हुआ था, ये ऐसे लगा हुआ था, लिहाजा ये आ गया बाहर और इसकी जगह पे ये देखे कनेक्टर लग गया। तो अब ये करंट जो है पूरा काम करेगा बेहतरीन। ये ख़राब हो चुका है, ये बाहर निकाल दिया काट के। अब इसको दोबारा फिट करते हैं और इसको करेंगे टेप ऊपर। टेप लाजमी करना ऊपर, क्योंकि ये इसका एरिया जो ओपन है, तो आप टेप नहीं करेंगे तो इसमें पानी चला जाएगा। जब पानी जाएगा तो जंग आ जाएगा, जब जंग आ जाएगा तो फिर ये काम करना बंद हो जाएगा। जी नाज़रीन, ये देखें, ये जैक ठीक है, ये अभी चलाते हैं। जब ये प्रॉब्लम इसमें आएगी तो इसको भी यही काम करेंगे, तो लिहाजा एक हो गया फाइनल। अब इसको ऊपर ये देखें शापर देंगे। क्योंकि इसमें पानी ना जाए, जब गाड़ी वॉश हो तो इसके अंदर पानी नहीं जाना चाहिए, क्योंकि पानी जाएगा तो ये शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। तो लिहाजा ये ऊपर करके फिर आपने ये टेप जो है ऊपर कर देनी है। इसको अच्छी तरह टेप करनी है, कहीं इसका रास्ता ना रह जाए पानी जाने का। पानी इसके लिए बहुत मुज़र है, क्योंकि ये इसमें बहुत हाई वोल्टेज होते हैं, इसको बैटरी को चार्ज करना होता है, तो लिहाजा इसमें पानी बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। तो आपने अच्छे तरीके से इसको टेप करना है।
जी नाज़रीन, ये देखें, ये हो चुका है। ये देखें, इसको ऐसे अच्छे तरीके से टेप करनी है आपने। इसमें पानी बिल्कुल नहीं जाना चाहिए और शॉर्ट सर्किट भी होने से बच जाएगा। और ये जैक ठीक है, इसको अभी चलाते हैं। ये देखें, ये अभी चलेगा। इसको भी टेप कर देते हैं, ऊपर पानी ना जाए। ये इसको भी टेप कर दिए, ऊपर से पानी ना जाए इसमें। अब इसको कैसे निकाला था वैसे ही हम इसको, जी नाज़रीन, अब इसको फिट करेंगे। ये किधर से निकाला था हमने, उधर ही इसको एडजस्ट कर देंगे। ये एक नट लग चुका है और ये इसका क्लम्प है। इसको ऐसे आप एडजस्ट कर दें एक को। अब चलते हैं जी दूसरी साइड पे। ये अब दूसरा नट इधर से लगाएंगे। ये अच्छे से टाइट कर दें, क्योंकि ये इधर वाइब्रेशन की वजह से ये खुल ना जाए तो फिर नुकसान होगा, क्योंकि इंजन के ऊपर है। ये देखें, ये फिट हो चुका है, ये अपनी जगह पे। ये इधर से पैप उतारा था, ये एयर पैप है, तो इधर से आपने कैसे उतारा है वैसे ही आपने इधर एडजस्ट कर देना है। ये इधर से उतरा था। ये इंजन का एयर पैप है। ये बड़े एहतियात से आपने इधर से उतारा था और इधर को फिट कर देना। जी नाजरीन, अब ये लगा देंगे इसका टापा भी, और ये देखें फिट हो चुका है। पैप भी अपनी जगह पे लग गया है और मुकम्मल हो गया जी। ये देखें, ये जैक बाहर निकाला है, कितना जल चुका है। और अगर आपका भी ऐसा हो जाए तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद घर कनेक्टर परचेज करके तो आप इसके कनेक्शन कर सकते हैं। आपने पूरी वीडियो देखी है तो आप बिल्कुल सीख चुके होंगे, आप खुद कर सकते हैं। आपके पास GS है, GR है, तो एक ही शक्ल का
चार्जर है बैटरी का। अगर आपकी बैटरी चार्ज नहीं हो रही, दिन ब दिन डाउन होती जा रही है, सेल्फ काम नहीं कर रहा, हेडलाइट की लाइट कम हो गई है, इशारे नहीं चल रहा है, तो आप समझ जाएं या तो आपकी बैटरी डेड हो चुकी है। अगर आपकी बैटरी नहीं है, आपने नहीं डलवाई है, तो फिर आपका चार्जर चेक करवाएं। उसका जैक देखें, अगर जैक खराब हो गया है, अगर जंग आ गया है तो उसको साफ करके लगाएं। अगर जंग नहीं आया, गर्म होके हीट अप होके तो मेल्ट हो गया है, जल चुका है, तो फिर आप घर ही कनेक्टर उसका लगा सकते हैं। कैसे मैंने लगाया, तो ये मुश्किल काम नहीं है, क्योंकि ये सुजुकी का मैकेनिक बड़े बड़े सिटी में है, छोटे सिटी में नहीं है, तो लिहाजा ये आप वीडियो देख के सीख चुके होंगे। आपके साथ भी ऐसा प्रॉब्लम आए तो आप खुद हल कर सकते हैं। for me to be Bye. there too.